सो हेलो फ्रेंड्स, दिस गैप मनीष, आपका स्वागत है गैप वो चैनल में। फ्रेंड्स लेकर आया हूँ आपके लिए लेटेस्ट वीडियो। फ्रेंड्स इस बार की वीडियो में हम आपको बताएंगे हाउ टू रिपेयर अवर ईयरफोन्स के स्पीकर्स को। मान लीजिए आपकी वायर टूट चुकी है, तब आप इसे कैसे लगाएंगे। आपको ये थोड़ा सा बहुत ब्रिकी काम है, तो ये बड़े प्यार से और ध्यान से करना होगा। फ्रेंड्स लेट्स बिगिन। सबसे पहले हमें चाहिए शोल्डर, वैक्स, साथ ही में ईयरफोन्स, साथ ही में काविया। एक और चीज़ बता दूँ, ये काम थोड़ा सा अगर आपके साथ अगर कोई बड़ा खड़ा है तो प्लीज़ उससे हेल्प ले लीजिए, अगर आप छोटे हैं तो। फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दूँ, सबसे पहले आपको लेनी होगी मैच बॉक्स स्टिक्स। मैच बॉक्स स्टिक्स के साथ आप थोड़ी सी ना मतलब फायर ओपन कीजिए और साथ में वायर पे थोड़ी थोड़ी लगा दीजिए, जिससे वायर में ब्लैक ब्लैक शो होना शुरू हो जाएगा। वो आपको हेल्प करेगा आपको कनेक्शन करने में। तो उससे के बाद आपको स्पीकर दिख रहा होगा, स्पीकर में ना आपको 4 टांके दिखाई देंगे, मतलब कि 4 सिल्वर डॉट्स दिखेंगे। उनमें से निचली वाली 2 सिल्वर डॉट्स होंगी, उसके ऊपर आपने कनेक्शन करना असली मेन, क्योंकि दोनों मेन होते हैं ना, 4 में से 2 मेन होते हैं। उसके साथ ही में आपको एक और चीज़ बता दूँ, ये काम थोड़ा सा में ना आपको एफर्ट मतलब ऐसा लगेगा जैसे आप बहुत ब्रिकी काम करें, मतलब आपको बहुत मतलब कि हैवी लगेगा थोड़ा सा, क्योंकि ये काम थोड़ा मुश्किल है ना, इसलिए आपको बड़े ध्यान से बड़े प्यार से टांके लगाने होंगे। जैसे मैंने एक टांका लगा दिया है, फिर मैंने ये रगड़ दिया, ताकि ना कभी कभी ऐसा होता है ना, हम टांके लगाते हैं ना तो 2 टांके एक साथ जुड़ जाते हैं, इसके लिए हमें बीच में ना काटनी पड़ती लाइन, साफ सा करना पड़ता है, वो भी बड़े ध्यान से करना पड़ता है। उसके बाद हम दूसरा टांका लगाएंगे, अब वो भी ऐसे ही हल्की सी वायर को ना गर्म करना है, और साथ में आपको शोल्डर लगाना है, क्योंकि जैसे आप शोल्डर लगाएंगे ना, उससे आपको प्रेफर हो जाएगा। मैंने अपने कनेक्शंस कर लिए हैं, हो चुके हैं मेरे कनेक्शंस। तो अब मैं थोड़ी सी लाइन मिटा रहा हूँ, तो मैं आपको एक समर सॉल्ट का म्यूज़िक प्ले करके दिखाऊंगा, जस्ट फॉर टेस्टिंग। जस्ट लिसन। This is my video. Just please like, and this is Garbamnish signing off. Take care, be healthy, goodbye.